नमस्कारम। आशा करता हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे। तो विंटर का मौसम आ गया है। एक सर्वे के अकॉर्डिंग इंडिया में लोगों को समर सीजन ज्यादा पसंद है कंपेयर टू विंटर सीजन। आपको कौन सा सीजन पसंद है कमेंट में जरूर लिखें। मुझे रिक्वेस्ट आ रहा था कि विंटर सीजन में खुद को कैसे प्रोटेक्ट करें, इससे रिलेटेड कुछ टिप्स दें। जैसा कि हम लोग जानते हैं, सर्दी, खांसी, कफ प्लेजेंट एक्सपीरियंस नहीं है और ये हॉरिबल तब बन जाता है जब इसके साथ आपकी आंखों से पानी, नाकों से पानी और फेवरिश फीलिंग आती है। तो इस वीडियो में मैं कुछ होम रेमेडीज शेयर करना चाहूँगा जिससे आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगी। तो ये कुछ तरीके हैं आपके कोल्ड और कफ को क्योर करने के लिए। ड्राई जिंजर यानी कि सोंठ, काली मिर्च और तुलसी का कॉम्बिनेशन, ये बहुत मिरेकुलस हर्ब्स हैं जो कि लगभग हर घर में आपको मिल जाता है। आपको इन इंग्रेडिएंट्स को लेकर पानी में बॉईल करना है लगभग 10 से 15 मिनट और फिर इसे छान कर कंज्यूम करें। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद ना आए तो आप इसमें थोड़ी जैगरी यानी कि गुड़ मिला सकते हैं। अगर आपको सर्दी और ज़ुकाम है तो कम से कम आप इसे दिन में 2 बार लें। इससे आपको इंस्टेंट रिलीफ और फ़ायदा मिलेगा। ड्राई जिंजर यानी कि सोंठ बहुत अच्छा एंटी इन्फ्लेमेटरी है। अगर आपकी बॉडी में कहीं स्वेलिंग है यानी कि सूजन है और पेन है तो इसमें ये बहुत फ़ायदा करेगा। जिंजर यानी कि अदरक, इसे तो लोगों को लगभग डेली कंज्यूम करना ही चाहिए, ड्राई जिंजर के फॉर्म में या फिर फ्रेश जिंजर को लेके स्मैश करके इसका जूस के फॉर्म में। जिंजर यानी कि अदरक में जिंजरॉल होता है जो कि एक बायो एक्टिव कंपाउंड है जिसकी वजह से इसे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ मिलती है। ये इन्फ्लेमेशन को तो रोकता ही है, साथ ही साथ आपके वेट लॉस में सपोर्ट करता है और आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है। ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च, ये भी बहुत अच्छा एंटी इन्फ्लेमेटरी है। तुलसी जो कि इंडिया में पाया जाता है, इसके बेनिफिट्स तो बहुत सारे हैं। उसमें से एक बेनिफिट ये है कि ये एंटीबॉडीज़ प्रोडक्शन में हेल्प करता है जो कि आपकी इम्यूनिटी को सपोर्ट करती है। साथ ही साथ ये आपके स्ट्रेस को रिलीव करती है और आपके लीवर को हेल्दी रखती है। और इन सारे इंग्रेडिएंट्स का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है जो आपके सर्दी और ज़ुकाम में बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा। कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। तुलसी के पत्तों को कभी चबाकर नहीं खाएं क्योंकि इसमें मर्क्यूरी होती है जो आपके दांतों को डैमेज कर सकती है। तुलसी एसिडिक नेचर की होती है और आपकी माउथ अल्कलाइन नेचर की है जिसके रिएक्शन से आपके दांतों को डैमेज हो सकता है। तो इसे कैसे लें? इसे आप ड्रिंक में यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने मुंह में रखकर पानी के साथ निगल जाएं, पर चबाकर कभी ना खाएं।